Hello my dear friends, welcome back to the lecture series of judicial examination. I am Dr. Waseem Ai Khan, assistant professor, Shri Shivaji Law College, Parbhani, Maharashtra, India. So, in this present lecture, we will discuss Section 8 of Indian Evidence Act 1872, which is a part and parcel of a chapter of relevancy of fact. So, along with Section 7, we will discuss a certain questions which has been asked by the examiner in the previous paper, as well as we will discuss the probable question which can be asked by the examiner. तो इस लेक्चर में हम सेक्शन 8 के बारे में डिस्कस करेंगे इंडियन एविडेंस एक्ट के, साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे एग्जामिनर ने पूछे गए क्वेश्चन सेक्शन 8 पे, और ऐसे क्वेश्चन जो एग्जामिनर पूछ सकता है सेक्शन 8 पे, वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं. सो विदाउट वेस्टिंग यूर मच टाइम, लेट्स स्टार्ट द टॉपिक. सेक्शन 8 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट 1872. So, motive, preparation and previous or subsequent conduct becomes relevant under Section 8. So, the first one is fact showing motive. Aisa fact jo motive ko show karta hai, Section 8 mein relevant hai. Fact showing preparation. Aisa fact jo preparation ko show karta hai, ki offense ke liye ye preparation hui hai, that becomes relevant. Facts showing previous conduct. Pahla koi conduct agar fact batata hai, that also becomes relevant. And fact showing subsequent conduct, बाद का कोई conduct अगर accused का है, that is also becomes relevant. तो चार चीजें हैं, fact showing motive, fact showing preparation, fact showing previous conduct and subsequent conduct, all becomes relevant under Section 8. So motive, the first thing which we will discuss which is relevant under Section 8 is motive. A motive is that which motivate the persons to do a particular act. Motive ek aisa act hota hai jo person ko motivate karta hai. Each and every offense, in each and every offense there is a certain motive. So motive established hua to accused ko, police officer ko aasani jati hai investigation karne ke liye. So motive is the is that which motivate the persons to do a particular act. Motive person ko motivate karta hai, instigate karta hai act karne ke liye. It is an inducement to do an act. Ye inducement hai, ye push back karta hai person ko kuch act karne ke liye. Motive. Motive is the reason or ground of an action. To motive reason hai action ka, offense ka. So it is the feeling which prompts anyone to translate his will into an action. तो ये feeling है, motive एक feeling है जो person के इरादे को action में बदलता है. Then motive plays a pivotal role in case of a circumstantial evidence. So circumstantial evidence में motive एक बहुत important role play करता है. So there is an example of motive. John is tried for the murder of Robert. तो John ने Robert का murder करने की कोशिश किया है. तो ये John है, उसने murder करने की कोशिश किया है David का. And this fact is known by the Robert. तो देखो कि John is tried for the murder of Robert. तो John के against में charges है कि उसने इसका Robert का murder किया, ये charges है. जॉन ने ऑलरेडी डेविड का मर्डर किया हुआ है और ये फैक्ट रॉबर्ट को पता था. लेट मी क्लियर, कोर्ट के सामने क्वेश्चन है कि कोर्ट के सामने क्वेश्चन ये है कि जॉन ने रॉबर्ट का मर्डर किया है या नहीं किया है. अब सिचुएशन ऐसी थी कि जॉन ने ऑलरेडी डेविड का मर्डर किया था और डेविड का मर्डर किया ये बात रॉबर्ट को पता थी, ये बात रॉबर्ट को पता थी. अब देखो कि रॉबर्ट क्या करता था कि रॉबर्ट ये कहता था जॉन से कि मुझे पता है कि तुमने डेविड का मर्डर किया और मैं ये सब लोगों को बता दूंगा अगर आपने मुझे पैसे नहीं दिया तो. तो रॉबर्ट क्या करता था, जॉन को ब्लैकमेल करता था. तो दिस पर्टिकुलर ब्लैकमेल मोटिवेट्स जॉन टू मर्डर रॉबर्ट. तो क्या हुआ कि ये जो मोटिव है, ये मोटिव बना कि जॉन को पता था कि रॉबर्ट को जब तक रॉबर्ट जब तक जिंदा है वो मुझे ऐसे ही ब्लैकमेल करता रहेगा, तो अगर मुझे ब्लैकमेल से बचना है तो मुझे रॉबर्ट को मारना पड़ेगा. तो मर्डर के लिए मोटिव था जॉन के पास. क्या मोटिव था
क्योंकि रॉबर्ट को ये बात पता थी कि जॉन ने डेविड का मर्डर किया, ये रॉबर्ट को पता थी। तो ये बात पता होने की वजह से ये मोटिव बन गया जॉन के लिए और जॉन ने रॉबर्ट का मर्डर किया। तो दैट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8, स्टेट ऑफ एमपी वर्सेस धीरेन्द्र कुमार। इन दिस केस मुन्नी भाई वॉज किल्ड। ये केस में मुन्नी भाई एक नाम की लेडी थी जिसको अक्यूज ने जान से मार दिया था। अक्यूज धीरेन्द्र कुमार हैड एन एविल आई ऑन हर। तो मुन्नी भाई पे धीरेन्द्र कुमार की गंदी नज़र थी। अक्यूज्ड वॉज टेनेंट इन द हाउस ऑफ द फादर इन लॉ ऑफ डिसीज्ड मुन्नी भाई। तो जो अक्यूज था धीरेन्द्र कुमार, वो मुन्नी भाई के ससुर के घर में रेंट पे था, वो किराएदार था। देन मुन्नीबाई रिपोर्टेड द मैटर टू हर मदर इन लॉ हु इन टर्न टोल्ड टू हर हस्बैंड। के मुन्नीबाई ने अपने मदर इन लॉ को बताया कि धीरेन्द्र कुमार की गंदी नज़र मुझ पर है, और वो उसके जो भी मदर इन लॉ है उसने वो फैक्ट उसके हस्बैंड को बताया। हु टोल्ड बैक एट द हाउस। इसीलिए वो जो हस्बैंड ने, फादर इन लॉ ने धीरेन्द्र कुमार को घर खाली करने के लिए कहा। So, this may be taken as a motive of murder. तो यहां पर देखिए कि धीरेन्द्र कुमार पे चार्जेस थे कि उसने मुन्नी भाई का मर्डर किया, और मुन्नी भाई ने ये फैक्ट बताया था कि धीरेन्द्र कुमार की गंदी नज़र उस पर है, और ये फैक्ट के वजह से धीरेन्द्र कुमार को घर खाली करना पड़ा था। तो ये जो घर खाली करना पड़ा था, ये मोटिव बना धीरेन्द्र कुमार के लिए मुन्नी भाई के मर्डर का। तो दैट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट। प्रिपरेशन। सो प्रिपरेशन मीन्स एन अरेंजमेंट, मेजर, प्लानिंग और डिजाइन नेसेसरी फॉर कमीशन ऑफ अ क्राइम और सर्टेन थिंग। तो प्रिपरेशन एक अरेंजमेंट होता है कुछ एक्ट करने के लिए, प्लानिंग होती है। हमको पता है कि अगर हम एग्जामिनेशन की तैयारी, हम एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना चाहते हैं, तो वी यूज टू प्रिपेयर फॉर द एग्जामिनेशन। In the like manner, if the person wants to commit an offence, for the commission of offence, he must have a certain preparation. तो जो preparation उसने किया वो offence करने के लिए, that becomes relevant. So preparation by itself is not a crime. अगर मैं कोई prepare कर रहा हूँ, कोई तैयारी कर रहा हूँ, तो वो तैयारी crime नहीं कहलाती है। As per section 8, preparation before commission of offence are relevant. तो offence करने के पहले जो तैयारी किए वाली है, वो section 8 में relevant हो जाएगी। So any fact that shows that the preparation was being made for fact in issue or for any relevant fact is relevant. Once an offence has been committed, evidence in support of preparation produced becomes very important. तो जो offence के लिए तैयारी की गई है, वो ऑफेंस अगर होता है, तो वो तैयारी सेक्शन 8 में रिलीवेंट हो जाएगी। मोहनलाल वर्सेस एम्परर, दैट इज अ केस। इन दिस केस द अक्यूज्ड वाज चार्ज विद चीटिंग फॉर इंपोर्टिंग गुड्स विदाउट पेइंग प्रॉपर कस्टम ड्यूटी बाय डिसीविंग कस्टम अथॉरिटीज। तो अक्यूज्ड पे चार्जेस थे कि उसने कस्टम अथॉरिटी को डिसीव करके प्रॉपर कस्टम ड्यूटी ना पे करते हुए कुछ चीज़ें इम्पोर्ट किया चीटिंग से। द एविडेंस ऑफ हिज प्रीवियस विजिट टू द पोर्ट ट्राइंग टू मेक सर्टेन अरेंजमेंट वेयर बाय ही कुड इम्पोर्ट गुड्स विदाउट पेइंग अ ड्यूटी वॉज हेल्ड एडमिसिबल अंडर द सेक्शन। तो इसके पहले उसने विजिट किया था पोर्ट को, और वो विजिट इसलिए किया था कि कुछ अरेंजमेंट की जाए, कुछ प्रिपरेशन की जाए, कि जिसके जरिए कि वो जो विदाउट पेइंग अ कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी पे किए बिना कोई गुड्स कैसे इंपोर्ट करे। तो जो प्रिपरेशन किया है उसने, दैट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8 इन दिस पर्टिकुलर केस। मर्डर बाय पॉइजनिंग। तो यहाँ पर ही अक्यूज पे चार्जेस थे कि उसने इस पर्टिकुलर विक्टिम को पॉइजन देकर जान से मार दिया। तो accused has purchased a certain poison from a particular store, that becomes relevant. के accused पे तो charges है कि उसने victim को poison देके उसको मारा। अब जो उसने poison खरीदा जिस दुकान से, that becomes preparation and that becomes relevant under section 8. Previous conduct. पहला कंडक्ट, कंडक्ट इज द एक्सप्रेशन इन आउटवर्ड बिहेवियर ऑफ द क्वालिटी ऑफ और कंडीशन ऑपरेटिंग टू प्रोड्यूस दोज इफेक्ट। इट इज कॉन्शियस एटीट्यूड एडजस्टेड फॉर डूइंग एन एक्ट और अ सीरीज ऑफ एक्ट। तो कंडक्ट ये शो करता है कि पर्सन ने कुछ एक्ट किया है या नहीं किया है। इन नागेश वर्सेज स्टेट ऑफ बिहार, AIR 1996, it was held by the court, if the first information is given by the accused himself, the fact of his giving information, it is admissible against him as an evidence of his conduct. तो अगर कोई person खुद आकर अपने किए हुए offence की अगर information देता है police officer को, तो वो information admissible होगी, किससे related, उसके conduct से related only.
previous conduct. So under section 8, previous declaration of intention, threats or attempt to commit an offence are instances of previous or antecedents. तो पहले अगर किसी ने धमकी दी हुई है कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ऐसी कोई धमकी है या पहले कोई अटेम्प्ट किया हुआ है, दैट शोज अ प्रीवियस कंडक्ट ऑफ अक्यूज्ड पर्सन एंड इट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8 ऑफ एविडेंस एक्ट. कंडक्ट आर रिलीवेंट इन एंटीसीडेंट कंडक्ट, देयर इज अ डिक्लेरेशन ऑफ इंटेंशन और थ्रेट. एंटीसीडेंट मतलब प्रीवियस कंडक्ट, जो डिक्लेरेशन ऑफ इंटेंशन और थ्रेट, जो अगर धमकी दिया है किसी पर्सन ने तो वो भी रिलीवेंट हो जाएगा. सच टाइप ऑफ कंडक्ट मे इन्फ्लुएंस और इज लाइकली टू इन्फ्लुएंस द फैक्ट इन इशू और एनी रिलीवेंट फैक्ट. सपोज देयर इज एन एग्जांपल, अ वुमन एंड हर पारमर वेयर अक्यूज्ड ऑफ मर्डरिंग हर हस्बैंड. तो यहां पर a woman and her paramour were accused of murdering her husband. यहाँ पर murder के charges थे कि उसने अपने husband को मार दिया. A woman and her paramour were accused of murdering her husband. यहाँ पर charges थे, तो जो भी तैयारी उन्होंने की हुई है that becomes relevant as to a previous conduct. Subsequent conduct. Subsequent conduct of a party or a person or his agent is relevant under this section. Subsequent conduct किसी person का वो भी relevant होगा section 8 में. So sudden change of life. For example, offence होने के बाद किसी person की अचानक से life change हो जाना, तो ये subsequent conduct के definition में आएगा और that becomes relevant. कि for example, कि person एक गरीब था और एक रॉबरी का ऑफेंस हुआ या डकैती हुई और उसके बाद अचानक से अक्यूज की लाइफ एकदम चेंज हो गई, वो पैसे वाला हो गया, तो ये सब्सिक्वेंट कंडक्ट का में रिलीवेंट हो जाएगा सेक्शन 8 में. साइलेंस ऑन पार्ट ऑफ द अक्यूज्ड, कि अगर कोई चीज पूछी गई अक्यूज से और वो खामोश रहता है, दैट इज ऑल्सो सब्सिक्वेंट कंडक्ट, इट बिकम्स रिलीवेंट. फॉल्स स्टेटमेंट, अगर कोई गलत स्टेटमेंट पास करता है, दैट इज ऑल्सो अ सब्सिक्वेंट कंडक्ट, बिकम्स रिलीवेंट. सप्रेशन ऑफ एविडेंस, कोई पर्सन अगर एविडेंस को सप्रेस करने की कोशिश करता है, सब्सिक्वेंट कंडक्ट में आएगा, रिलीवेंट होगा. रनिंग अवे आफ्टर अक्यूरेंस आर इंस्टेंस ऑफ सब्सिक्वेंट कंडक्ट, ऑफेंस होने के बाद कोई पर्सन भाग रहा है वहां से, वो भी सब्सिक्वेंट कंडक्ट में आएगा, रिलीवेंट होगा. सो सब्सिक्वेंट कंडक्ट इन सिविल केसेस, सिविल केसेस में सब्सिक्वेंट कंडक्ट क्या रहेगा, फेलियर टू प्रोड्यूस एविडेंस, के अगर एविडेंस प्रोड्यूस नहीं करता है वो रिलीवेंट होगा सब्सिक्वेंट कंडक्ट के सेक्शन 8 में. पार्टी फेलिंग टू अपियर, पार्टी अगर अपियर नहीं होती है कोर्ट में रिक्वायर्ड टाइम में, वो भी रिलीवेंट हो जाएगा. नॉन प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट, कोर्ट डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने के लिए कह रहा है और पार्टी डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस नहीं करती है, ये भी सब्सिक्वेंट कंडक्ट में सेक्शन 8 में रिलीवेंट होगा. सेल और मॉर्गेज, ऐसी प्रॉपर्टी जिसको डिस्प्यूट है उसका सेल और मॉर्गेज होता है, वो भी सब्सिक्वेंट कंडक्ट में रिलीवेंट होगा. फैमिली सेटलमेंट, फैमिली सेटलमेंट ऑल्सो रिलीवेंट इन सिविल केसेस. पार्टीशन इज ऑल्सो रिलीवेंट, एडॉप्शन इज ऑल्सो रिलीवेंट. नाउ सब्सिक्वेंट कंडक्ट का एग्जाम्पल है कि सपोज ए रॉब्ड बी, यहां पर ए ने बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया. अब सिचुएशन ऐसी थी कि द सी सेज टू ए, द पुलिस आर कमिंग टू लुक फॉर अ मैन हु रॉब्ड बी. तो यहां पर चार्जेस है ए पे कि उसने बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया. अब एक कन्वर्सेशन शुरू था सी और ए के बीच में, और सी कह रहा था ए से कि पुलिस आ रही है ये देखने के लिए कि वो पर्सन को पकड़ने के लिए जिसने बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया. फैक्ट क्या था कि ए ने ही बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया था, लेकिन सी जैसा कहा कि पुलिस आ रही है वो पर्सन को देखने के लिए जिसने एक बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया, तो ये सुनते ही ए ने वहाँ से भागना शुरू किया, ए ने वहाँ से भागना शुरू किया. अब मुझे ये कहिए कि सी को पता नहीं था कि ए ने बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया, सी ने सिर्फ एक कैजुअल स्टेटमेंट दिया कि पुलिस आ रही है वो पर्सन को देखने के लिए जिसने बी के अगेंस्ट में रॉबरी किया, और ये सुनते ही ए ने भागना शुरू किया. दिस शो अ सब्सिक्वेंट कंडक्ट एंड दैट बिकम्स रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8. तो ये रिलीवेंट हो जाता है सेक्शन 8 में. तो दिस इज अ सब्सिक्वेंट कंडक्ट. अनदर सब्सिक्वेंट कंडक्ट इज दैट डेविड ओज रुपीज 10,000 टू जॉन. तो डेविड ने जॉन के पास से 10,000 रुपये उसको उधार लिया था, उधारी थी. डेविड
द फैक्ट दैट डेविड आस्क रॉबर्ट टू लेंड हिम मनी. तो डेविड ने क्या किया था, पहले जॉन के पास से 10,000 रुपये लिया था. अब क्या हुआ, द फैक्ट दैट डेविड आस्क रॉबर्ट टू लेंड हिम मनी, डेविड ने फिर से रॉबर्ट से पैसे मांगा कि मुझे पैसे दीजिए और मुझे पैसे की ज़रूरत है. तो उस दौरान पीटर ने यह कहा रॉबर्ट से कि आई एडवाइज यू नॉट टू ट्रस्ट डेविड फॉर ही ओज जॉन 10,000 रुपीज. तो पीटर ने रॉबर्ट को वार्न किया कि तुम डेविड को पैसे ना दो. क्यों? क्योंकि ऑलरेडी डेविड के ऊपर जॉन के 10,000 रुपये है. सिनेरियो समझो कि डेविड ने पहले जॉन के पास से 10,000 रुपये लिया, 10,000 रुपये लेने के बाद फिर से डेविड ने रॉबर्ट के पास से पैसे उधार मांगा. पीटर ने बीच में इंटरवेन किया और पीटर ने इंटरवेन करके ये कहा कि रॉबर्ट को कि डेविड को पैसे ना दो क्योंकि ऑलरेडी उसने जॉन के पास से 10,000 रुपये उधार लिए हुए है. सो डेविड वेंट अवे विदाउट मेकिंग एनी आंसर. तो डेविड वहाँ से चले गया, डेविड वहाँ से चला गया, कोई भी आंसर उसने नहीं दिया. सो इट शोज द सबसिक्वेंट कंडक्ट. तो ये प्रूफ करता है कि डेविड ने जॉन के पास से 10,000 रुपये लिए थे. दिस इज अ सब्सिक्वेंट कंडक्ट एंड दैट बिकम्स रिलीवेंट. फॉर एग्जाम्पल, अगर जॉन डेविड के अगेंस्ट में सूट फाइल करता है कि 10,000 रुपये रिकवर करने का, और ये जो फैक्ट है कि डेविड ने रॉबर्ट से पैसे मांगा था, पीटर ने कहा रॉबर्ट को कि डेविड को पैसे ना दो क्योंकि उसने जॉन से पैसे उधार लिए हुए है, और डेविड वहाँ से चला गया कुछ कहे बिना, दैट बिकम्स रिलीवेंट इन द केस ऑफ डेविड एंड जॉन. तो ये केस में वो रिलीवेंट होगा. अगर डेविड के ऊपर जॉन के पैसे ना होते तो वहाँ पर डेविड ये कहता कि तुम गलत कह रहे हो, मेरे ऊपर जॉन के कोई पैसे नहीं है. तो दिस इज अ सब्सिक्वेंट कंडक्ट एंड बिकम्स रिलीवेंट. सो देर इज अ स्पेसिफिक क्वेश्चन विच मे बी आस्क बाय द एग्जामिनर, या इस एग्जामिनर ने पूछा गया क्वेश्चन है, महाराष्ट्र जुडिशियल एग्जामिनेशन JMFC में पूछा गया क्वेश्चन है 2014 में. ए सॉ बी रनिंग अवे अलॉन्ग With blood stained knife is, अब ए ने बी को देखा कि उसके हाथ में खून से सना हुआ चाकू है और वो लेकर भाग रहा है. अब ये क्या होगा, एडमिसिबल एज अ डायरेक्ट एविडेंस दैट बी कमिटेड अ मर्डर, एडमिसिबल एज अ एविडेंस ऑफ कंडक्ट अगेंस्ट बी, एडमिसिबल एज एन एविडेंस दैट बी विथ नाइफ इज चेजिंग द रियल मर्डरर, इन एडमिसिबल एज हियर्स एविडेंस. तो यहां पर क्या होगा कि अगर हम देखें तो द कंडक्ट ऑफ एनी पार्टी और ऑफ एनी एजेंट टू एनी पार्टी टू एनी सूट और प्रोसीडिंग इज रिलीवेंट. तो यहाँ पर कंडक्ट रिलीवेंट होता है. तो ऑप्शन टू इज अ करेक्ट आंसर, एडमिसिबल एज अ एविडेंस ऑफ कंडक्ट अगेंस्ट बी, क्योंकि वो खून से सना हुआ चाकू लेकर भाग रहा था तो ये कंडक्ट, अक्यूज का कंडक्ट के लिए रिलीवेंट होगा सेक्शन 8 में. उत्तराखंड जुडिशियल एग्जामिनेशन में 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग टर्म इज नॉट इंक्लूसिव इन सेक्शन 8 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट, कौन सा इंक्लूसिव नहीं है. सो हमने देखा कि यहाँ पर अगर देखा जाए मोटिव इंक्लूसिव है, प्रिपरेशन इंक्लूसिव है, कंडक्ट इंक्लूसिव है. तो यहाँ पर प्रिपरेशन भी है, कंडक्ट भी है, मोटिव भी है, बट इंटेंशन इज नॉट इंक्लूसिव, इंटेंशन इज नॉट इंक्लूडेड इन सेक्शन 8 एंड दैट्स व्हाई द करेक्ट आंसर इज इंटेंशन. तो तीनों, मोटिव इज रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8, प्रिपरेशन इज रिलीवेंट, कंडक्ट इज रिलीवेंट. नाउ 2016 में ही पूछा गया उत्तराखंड जुडिशियल एग्जामिनेशन में क्वेश्चन है, विच सेक्शन ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ एजेंसी, प्रिंसिपल ऑफ एजेंसी पे कौन सा सेक्शन बेस्ड है. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है सेक्शन 8 में, द कंडक्ट ऑफ एनी पार्टी और ऑफ एनी एजेंट टू एनी पार्टी टू एनी सूट और प्रोसीडिंग इज रिलीवेंट. तो किसी पार्टी का कंडक्ट, उसका खुद का कंडक्ट या उसके एजेंट का कंडक्ट सेक्शन 8 में रिलीवेंट होता है. सो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी इज मेंशन अंडर सेक्शन 8. सो सेक्शन 8 इज अ करेक्ट आंसर. मध्य प्रदेश जुडिशियल एग्जामिनेशन 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, द कंडक्ट ऑफ अक्यूज्ड इज रिलीवेंट अंडर सेक्शन 8 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट. सो कंडक्ट सेक्शन 8 में रिलीवेंट है. सो दीज आर द पर्टिकुलर प्रोविजन ऑफ सेक्शन 8 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, एंड इफ यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज हिट द नोटिफिकेशन बटन, प्लीज हिट द लाइक बटन एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू वेरी मच.